राधे राधे दोस्तों। मेरा नाम है दीनू और आप देख रहे हैं दोस्तों विधि टेक्निकल। दोस्तों हम एक नए वीडियो के साथ आ चुके हैं। आपको दिख रहा होगा 12 वोल्ट का बाइक का ये हॉर्न है दोस्तों। इसका आवाज़ को हम डबल करेंगे। यदि आपकी बाइक में भी दोस्तों हॉर्न का आवाज़ कम है, यदि कम आता है और तेज़ बढ़ाना चाहते हैं दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा फार्मूला है, उसे आप इस्तेमाल करें। उससे आपका बाइक का आवाज़ डबल हो जाएगा और साउंड जो है उसका आवाज़ है दूर तक जाएगा दोस्तों। आप ये देख सकते हैं, ये 2 एम्पियर का है, आपको यहाँ लिखा दिखा होगा टाइप 2A। 2 एम्पियर का मेड इन इंडिया है दोस्तों, ये 12 वोल्ट का। ये देखिए गोल्डन वॉइस। इसका हॉर्न का आवाज़ दोस्तों हम अभी चेक करेंगे। मेरे हॉर्न दोस्तों, ये जो हॉर्न आपको दिख रहा है ये अभी अच्छी कंडीशन में है दोस्तों। आवाज़ वगैरह भी बहुत ही बेहतरीन है, इसका आवाज़ भी तेज़ है, लेकिन इसकी आवाज़ को और हम थोड़ा बढ़ाएंगे। और कैसे बढ़ाते दोस्तों, आप वीडियो पर बने रहिएगा। यदि आप नए हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और वीडियो को आप देख सके जब भी हम डालें वीडियो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों चलिए इसे हम देते हैं 12 वोल्ट। आपको ये दिख रहा होगा दोस्तों 12 वोल्ट का चार्जर है। और ये दोस्तों 2 एम्पियर का चार्जर है, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए 12 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर दोस्तों, ये टाटा स्काई का। तो इसे हम चलिए चेक करते हैं। आप ये देखिए, इसका आवाज़ ही बहुत ही अच्छा है दोस्तों। अभी इसे हम और बढ़ाएंगे और किस तरह हम इसे बढ़ाएंगे आप देखिएगा। वीडियो पसंद आए दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ये देखिए, आपको ये दिख रहा होगा दोस्तों एक कटोरी, जो कि आपको 10 से 20 रुपए में मिल जाएगा। स्टील की कटोरी है दोस्तों। ये देखिए, ये आपको कटोरी दिख रहा होगा। ये देखिए, ये जो काला काला है दोस्तों, यूज़ वाला ये कटोरी है, जो कि मैं इसे कुछ कुछ प्रोजेक्ट में यूज़ करता हूँ। तो इसी को दोस्तों हम इसे फिट करेंगे और आवाज़ देखेंगे दोस्तों। कम से कम दोस्तों 20 से 30% इसका आवाज़ जो है साउंड बढ़ जाएगा और ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा दोस्तों। इसे यदि हम ब्लैक कलर कर देते हैं हॉर्न कलर में, तो आपको थोड़ा अलग लगेगा। इस तरह का हॉर्न आप देखेंगे मार्केट में आपको बहुत ही महंगा मिलेगा, जिसके सामने में ये जो आपको दिख रहा है कटोरी जैसा, चोंगा जैसा, ये दोस्तों ये आपको जो ये दिख रहा है कटोरी, ये आवाज़ को दोस्तों दूर फेंकने का काम करता है। जैसे कि हम, आपने देखा होगा एम्पली में, जो बड़े बड़े एम्पली में चोंगा जो लगे होते हैं, तो रहता तो छोटा ही है अंदर में मशीन उसका दोस्तों, लेकिन जो चोंगा का जो होल रहता है उसकी वजह से दोस्तों आवाज़ बहुत दूर तक जाता है चोंगे का। बस वही फार्मूला हॉर्न में भी अप्लाई किया जाता है। तो चलिए इसे हम दोस्तों खोलते हैं नट को और इसे हम इसमें फिटिंग करते हैं। ये बहुत ही सस्ता वाला और कम बजट वाला तरीका है दोस्तों। इसे आप घर पर आजमा सकते हैं। ये बहुत ही सस्ता वाला फार्मूला है। ये देखिए, आपको, आप ये देख रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, पहले इसे हम लगाते हैं दोस्तों इसी तरह। और ये देखिए दोस्तों, हमें वाशर को इस तरह फिट करना है। आप ये देख सकते हैं, आप कोई सा भी कटोरी ले सकते हैं। बस ये है कि दोस्तों वो थोड़ा गड्ढा गहरा वाला होना चाहिए। और इस तरह से हम इस नट को फिटिंग कर देते हैं इसमें। ये देखिए, और इसे हम दोस्तों कुछ यूँ टाइट कर देते हैं। अच्छे से आप टाइट कर दीजिए इसको, फुल टाइट करना है, ढीला नहीं छोड़ना है। यदि आप ढीला छोड़ेंगे दोस्तों, हार्न की आवाज़ में फ़र्क आ जाएगा, अच्छे से आवाज़ नहीं आएगा। इसलिए हमें इसे अच्छे से टाइट करना है। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से टाइट कर दिया है और ये देखिए, ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। ये देखिए, मेरे पास अभी फ़िलहाल पेंट नहीं है, इसलिए मैं पेंट इसमें कर देता, बाद में चल मैं करूँगा इसमें पेंट। देखिए, दिखने में भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए, ये 12 वोल्ट का, और ये देखिए हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए दोस्तों, आवाज़ में बहुत ही फ़र्क पड़ा है। ये देखिए, आवाज़ तेज़ हो चुका है दोस्तों इसका। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही तेज़ आवाज़ है। इसी तरह से दोस्तों आप भी अपने हॉर्न की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। बहुत ही तेज़ आवाज़ दे रहा है दोस्तों, कान बिल्कुल सुन्न हो जा रहा है सुनने। ये देखिए, दिखने में भी बहुत ही ये अच्छा दिख रहा है ये। और आप भी कुछ इसी तरह से अपने हॉर्न की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। आप सभी को राधे राधे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट पे, नेक्स्ट वीडियो पे। आप सभी को राधे राधे दोस्तों।